आसतु आपण मानक गोटे बढ़िया जिनस देखा ये हूँ 15,000 कैपेसिटी गोटे इसी फार्म इसी फार्म डिटेल्स तो आप वीडियो देखिपारे कि सबुठ भल इंपोर्टाट कथा है आपण मैंने देखिपे फार्म चारिपटे पाखापाखि कदली गछ लगी किसी गुआ गछ लगी आपण मैंने भी चाहिए आपण मैंने जो फार्म करुँच पोल्ट्री फार्म हो कि जेकोसी फार्म आपने करुँच फार्म चारिपटे आप कदली गछ और गुआ गछ लगे आपण फार्म रु भल इनकम करें।